بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهو أحسن الخالقين والحمد لله الدال على وجوده بخلقه وبمحدث خلقه على أزليته وباشتباههم على ألا شبه له لا تستلمه المشاعر ولا تحجبه السواتر لافتراق الصانع والمصنوع ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين ورحمة للعالمين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين لا سيما على بقية الله في الأرضين اللهم عجل لهم فرج إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وفرقانه الحميد وقوله الحق وأصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة درود پڑھے محمد علی اللہ عزیزان محترم گزشتہ تقریر میں اس بات کو بیان کیا گیا تھا کہ ہمارا موضوع جو اصحاب امام حسن عسکری علیہ افضل الصلاۃ والسلام تھا درود پڑھے چونکہ یہ مہینہ ربیع الثانی کا مہینہ ہے اور اسی مہینے میں تاریخی اعتبار سے دو تاریخیں ایسی ہیں کہ جس کے بارے میں احتمال پایا جاتا ہے کہ یہی دو تاریخیں کہ جن میں ایک تاریخ کے اندر امام حسن عسکری علیہ افضل الصلاۃ والسلام کی ولادت ہوئی ایک تاریخ 10 ربیع الثانی بیان کی جاتی ہے اور ایک تاریخ 12 ربیع الثانی سن 232 ہجری یا بعض تاریخوں میں اختلاف کے ساتھ سن 234 ہجری امام کی ولادت کا سن قرار پاتا ہے تفصیل کے ساتھ گزشتہ گفتگو میں اس بات کا تذکرہ ہوا کہ مختلف آئمہ علیہ السلام کی مختلف ولادت کے مقامات ہیں امام حسن عسکری کی ولادت کے مقامات کے اعتبار سے بھی دو احتمال پائے جاتے ہیں کبھی احتمال ہے کہ امام مدینہ منورہ ہی میں پیدا ہوئے لیکن ایک احتمال سامرہ کے اندر بھی امام کی ولادت کا موجود ہے سامرہ کے نام کے اعتبار سے بھی ساری کی ساری تفاصیل کے تذکرے کے بعد اس بات کو بھی بیان کیا گیا کہ اسی سامرہ کے اندر چونکہ سامرہ اب ایک ایسا مقام بن چکا تھا کہ جس طریقے سے مختلف ادوار کے اندر کہ جب مسلمانوں کی حکومتیں پیغمبر اکرم کی رحلت کے بعد رہی تو ہر دنیا کے اندر دستور و طریقہ کار ہے کہ جب حکومتیں ہوا کرتی ہیں تو ان حکومتوں کا کوئی کیپٹل دارالحکومت اور مرکز ہوا کرتا ہے پیغمبر نے اپنی اسلامی دنیا یا اسلامی حکومت کا جو مرکز تھا مدینہ کو بنایا تھا پیغمبر کے بعد کے خلفاء نے بھی امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ افضل الصلاۃ والسلام کے دور تک تینوں کے تینوں خلفاء نے مدینہ ہی کو اپنی حکومت کا مرکز بنایا امیر کائنات نے کہ مدینہ کا اپنا احترام محفوظ رہ سکے حالات تبدیل ہو چکے تھے مسلمانوں کے درمیان آپس میں اختلاف بڑھ چکا تھا اور یہی اختلاف تھا کہ جس سے بچنے کے لیے امیر کائنات نے پہلی پیغمبر کی رحلت کے بعد اپنے حق سے دستبرداری بھی قبول کر لی اس اعتبار سے
कि जब इतनी तादाद में मुसलमान मदद करने को मौजूद नहीं थे और पैगंबर की वसीयत भी थी कि दीन की बका और इस्लाम की बका के लिए अगर इस हक से भी इन्हराफ करना पड़े या इस एतबार से कि इस हक से पहलू तही करना पड़े क्योंकि दीन बच जाए, यह वही मिसाल है कि जिस वक्त किसी आलिम दीन से सवाल किया गया हक होने के बावजूद अमीर कायनात ने क्यों अपने हक के लिए उस अंदाज से आवाज़ नहीं उठाई, उस अंदाज से किताल नहीं किया, तो वही मिसाल पेश की जो मौलाए कायनात के दौर में एक बच्चे के बचाने के लिए उन दो माओं का किरदार था कि जब एक बच्चा है और दो माँ या दो खवातीन आकर दावा करती है कि ये बच्चा मेरा है, मौलाए कायनात फरमाते हैं कि देखो दोनों में से कोई एक दस्तबरदार हो जाए और दूसरा जो है वो इस बच्चे को ले ले, आपस में मुसालियत कर ले, मगर दोनों अपने दावे के ऊपर बिल्कुल साबित और कायम रही। तो उस वक्त मौलाए कायनात ने कंबर से कहा कि जाओ जाके तलवार ले आओ, तो जो हकीकी माँ थी उसने फौरन बढ़ के सवाल किया कि तलवार क्यों मंगाई जा रही है, कहा इसलिए कि एक बच्चा एक होते हुए दो माओं में तकसीम तो नहीं हो सकता, तो अब तरीक़ेकार यही समझ में आता है कि इस बच्चे को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए ताकि एक हिस्सा तुम ले जाओ एक हिस्सा दूसरी ले जाए। तो फौरन वो माँ कि जिस जो हकीकी माँ थी उसने फौरन ये जुमला कहने के बाद गोया अपने दावे से दस्तबरदार हो गई कि ठीक है मैं दावे से दस्तबरदार होती हूँ, कम से कम मेरा बच्चा ज़िंदा रहेगा चाहे किसी और की गोद में रहे। तो यही वो चीज़ थी कि इस्लाम जितनी कोशिशों के बाद पैगंबर अकरम की रहलत तक बच कर पहुँच चुका था, इस इस्लाम के बाकी रखने की बका के लिए अमीर कायनात ने अपने इस हक से गोया जब उन्हें नहीं दिया गया तो खामोशी इख्तियार करते हुए नजर आए। अब अमीर मोमिनी के दौर में मुसलमान आपस में इख्तलाफ कर रहे, मदीने का की हुरमत और मदीने का एहतराम ज़ाया ना हो जाए कि ये मकाम मकाम में जंग बन जाए, इस वजह से वो हुकूमत का मरकज़ मुंतकिल करके कूफा ले गए। कूफा मुंतकिल होकर हुकूमत रहा इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की सुलह तक। इसके बाद हाकिम शाम अपने ज़माने में अमीर कायनात से मुखालिफत के वक्त भी दमिश्क के अंदर ही बैठा था, वहीं पर उसने अपनी हुकूमत का मरकज़ करार दिया और ये चलता चलता बनी उमैया के आखिरी हुकूमत तक। मरवान हम्मार जो आखिरी बनी उमैया का बादशाह था, सन 132 हिजरी तक दमिश्क की मुसलमानों की ज़ाहरी हुकूमत का मरकज़ रहा। इसके बाद जैसे कि बयान किया गया बनू अब्बास की हुकूमत आई, दमिश्क कुछ अरसे तक कैपिटल रहा, मंसूर दवानिकी ने कैपिटल तब्दील किया और बगदाद कि जिसके बारे में नौशरवान के ज़माने में इस शहर का बना और हवाला दिया कि इसे बागदाद कहा जाता था और अब ये बगदाद बन गया और इसे मदीनतुल मंसूर भी कहा गया। इसके बाद ये हुकूमत का मरकज रहा यहाँ तक कि हारून रशीद का दौर ख़त्म हुआ। अमीन व मामून की जंग के नतीजे में अमीन जीत गया और चूँकि वो अजमी माँ का बेटा था, मामून के कत्ल किए जाने के बाद अरबों की सपोर्ट कम होने की वजह से मरकज़ खतरे में रह रहा था। इस सूरिशों की वजह से बार बार की बगावतों से परेशान होकर मुंतकिल करके मरव खुरासान चला गया। इसके बाद दोबारा अमीन के दौर में हालात जब साजगार हो गए तो दोबारा बगदाद में आया और यही बगदाद हुकूमत का मरकज़ रहा मुतवक्किल के ज़माने तक। मुतवक्किल चूँकि वापस बनी अब्बास के अंदर अरबों की तरफ से सपोर्ट और हिमायत की कमी की वजह से बार बार के बगावत की वजह से बगदाद में अपने आप को महफूज नहीं समझता था, मरकज़ सामरा ले गया। सामरा अब जहाँ भी मरकज़ रहा, दुनिया के तरीक़ेकार के मुताबिक मरकज़ में हुकूमत की खास सिक्योरिटी के इदारे महफूज रहते हैं और वो एक मखसूस तादाद में हमेशा मरकज़ के अंदर रहते हैं, क्योंकि जब भी बगावत हुई और मरकज़ पर कंट्रोल हो गया तो इसका मतलब है कि पूरी की पूरी हुकूमत जो है वो कोलैप्स कर गई। यही तरीक़ेकार दुनिया में होता है। तो इस तहत मरकज़ में ख़ास तौर पे एक मोहल्ला, एक इलाका, एक छावनी बनाई जाती, एक कैंट एरिया बनता है और कैंट एरिए को अस्कर अरबी ज़बान में कहा जाता है और इसी के एतबार से वो वाक़या था जो गुज़िश्ता तकरीर के अंदर इख्तिताम के मौके पर अर्ज़ किया गया कि क्यों इमाम हसन अस्करी और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को मिलाकर एक लकब दिया जाता है अस्करियन का और इस इलाके को भी अस्करियन कहा गया, जिस तरीके से काजमैन कहा गया इमाम जव्वाद, इमाम मोहम्मद तकी और इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के लिए दुरूद पढ़े मोहम्मद। आज भी आप काजमैन के नाम से उस रोज़े को जानते हैं और इस इलाके का नाम भी काजमैन है। आज भी इन दोनों इमामों का मुश्तरक लकब अस्करियन कहा जाता है, इलाके को भी अस्कर के अतबार से अस्करियन यानी दो अस्कर, और यही वो लकब है जो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के एक सहाबी
और नायब अव्वल नवाबीन अरबा में से, नवाबीन अरबा एक टाइटल है कि ज़माने के इमाम अपने दौरे गैबत सुगरा में जिन लोगों को अपनी तरफ से अपना खास नुमाइंदा अपॉइंट करके गए और जो ऑफिशियली अपॉइंटेड थे इमाम की तरफ से उन्हें नवाबीन अरबा कहा जाता है। उनमें से पहले नायब उस्मान इब्ने सईद अमरी, जिन्हें अमरी भी कहा जाता है, ज़ियाद भी कहा जाता है, सम्मान भी कहा जाता है, ये तीन इनके अलकाब है कि जिसकी तौजीहात असहाबे इमाम हसन अस्करी में जब डिस्कस किया जाएगा तो वाज़ेह होकर बयान किया जाएगा। इनका भी एक लकब अस्करी है इसी इलाके से ताल्लुक़ होने की बिना पर, अगरचे के इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का वो वाक़या जो ज़्यादा बाइस बना कि इमाम हसन अस्करी को अस्करी कहा गया और यही लकब मुंतकिल होकर इमाम हसन अस्करी तक भी आया, वो वाक़या था कि जिसकी तरफ गुज़िश्ता तकरीर में इशारा किया गया कि जब मुतवक्किल ने इमाम की जानिब से अपने मदीने के हाकिम की चुगली पर इमाम को मदीने से सामर्रा बुलवा लिया तो फिर उसके बाद उसने इमाम को मरगूब करने के लिए एक ऐसी कैफियत और एक ऐसा माहौल तरतीब दिया कि जिसमें वो इमाम को लेकर एक टीले पर गया और अपनी सारी फ़ौज का मुआयना करवाया और मुकाबिल के अंदर इमाम ने भी उसको अपनी ताकत और अपनी अजमत खुदा की जानिब से मिली हुई वो हैसियत को इजहार किया। और फिर इसके बाद इमाम ने जुमला कहा, इन तमाम हैसियतों के बावजूद कोई ये मत समझे कि हम अपनी कमज़ोरी के बिना पर या हम अपनी कम ताकत और कम मिसाल के तौर पे जो है वो हिम्मती के बिना के ऊपर इकदाम करते हुए नज़र नहीं आते, जो हर वक्त एक माहौल और एक सोच बनी हुई है कि हमें मिसाल के तौर पर किसी वक्त भी किसी तरह का भी सामने से मुकाबले से जुल्म या किसी तरह का मुकाबले से जो है वो हमला होता हुआ नज़र आए तो हमें भी बराबर से जवाब देना चाहिए। बराबर से जवाब देना आइमा अलैहिस्सलाम की सुन्नत में उस वक्त करार पाता है कि जब उन्हें इज़्ने खुदा हो जाया करता है। और इसी वजह से जहाद का एक बुनियादी कानून भी यही है कि मासूम की इजाज़त के बगैर जहाद इब्तदाई खुद एक मौजू है कि क्या जहाद इब्तदाई की इजाज़त है या नहीं। और इसी जहाद इब्तदाई के लिए वो अफराद के जो इस बात को वाज़े कहते हैं कि जब तक इमाम मासूम की इजाज़त ना हो जाए तब तक जहाद इब्तदाई की इजाज़त नहीं है। और इमाम मासूम को भी क्यों है, इसलिए क्योंकि इज़्ने खुदा मामूर होते हैं और मासूम होते हैं, वो जानते हैं कि किसी भी इंसान की जान का लेना या किसी भी इंसान के माल या इंसान की इज्जत के ऊपर हमला करना ये उसी वक्त वाजिब होता है कि जिस वक्त परवरदिगार आलम की जानिब से हुक्म हो। यही वजह है हर जुल्म के मुकाबले में रिटेलिएट अगर करना होता तो पैगम्बर अकरम अपने 13 साल के मक्की दौर के अंदर भी इंतहा के जुल्म हुए, जनाब बिलाल पे किए जाने वाले जुल्म, जनाब सुहेब रोमी पे किया जाने वाला जुल्म, जनाब अम्मार यासिर के वालदेन शहीद हो गए, शुबेगा का कब्रस्तान आज भी अम्मार यासिर के वालदेन की कब्रों के अतबार से मुशाहिदा के अंदर मौजूद है। तो खुलासा ये कि मदीने वही पैगंबर जो मदीने के अंदर बदर के मौके के ऊपर आने वाले हमले के मुकाबले में निकल आते हैं, ओहद में मुकाबले में निकल आते हैं, हत्ता के मरहूम अल्लामा सैयद चंद जवादी फरमाते हैं कि पैगंबर के दौर में एक ऐसी जंग भी है जिसे जंगे या जहाद इब्तदाई कहा जा सकता है जिसमें पैगंबर ने फकत इत्तला के ऊपर हमला किया था और वो है गज़वा खैबर। गज़वा खैबर के अंदर आपको यहूदी मदीने के ऊपर हमला आवर होते हुए नज़र नहीं आएंगे बल्कि तारीख बताती है कि वो अपने किले में तैयारी कर रहे थे, एक सुए जन था, एक इशारा था कि वो किसी वक्त भी हमला कर सकते हैं। तो इससे पहले कि वो हमला करे पैगंबर अकरम ने गज़वा खैबर में मदीने से निकलकर खैबर के इलाके में अपनी फ़ौज को पहुंचाकर उनके ऊपर हमला किया और उनका मुहासिरा किया। तो जहां पे पैगंबर अकरम या जहां पर इमाम को हुक्म जंग हुआ करता है, हुक्म जिहाद हुआ करता है, वो जिहाद करते हैं, वरना अपनी तमाम हैसियत, अपनी तमाम ताकत, अपने तमाम के तमाम करामतों के खुदा की जानिब से दी जाने वाली हर किस्म की ताकत के बावजूद आइमा जब तक हुक्म खुदा नहीं होता इसने जिहाद देते हुए या जालिम के मुकाबले में तलवार उठाते हुए दिखाई नहीं देते। लिहाजा मुकाबले में एक ग्रोह है जो पूरे का पूरा जैदी ग्रोह है। जैदी ग्रोह कौन सा? एक तो वो है जो सादात के अंदर नकवी सादात, जाफरी सादात, आब्दी सादात, जैदी सादात, ये नहीं, अकायदी एतबार से तशय्यों के अंदर जो मुख्तलिफ ग्रोह पाए जाते हैं उनमें से एक ग्रोह जैदी है। वो जैदिया इस बात का अकीदा रखते हैं चौथे इमाम के बाद वो अलग भी हो गए यही कहकर कि हम उसे अपना इमाम तसव्वुर करेंगे जो जालिम के खिलाफ तलवार बिसैफ का इकदाम करता हुआ नजर आए। लिहाजा उन्होंने उन आइमा को इमाम नहीं माना कि जिन आइमा ने जालिम के खिलाफ इस अंदाज से क़याम नहीं किया। बिलाखिर इमाम अली नकी ने इस अंदाज का मुजाहरा करने के बाद मुतवक्किल को मुतमईन किया और फिर इसके बाद इसी वाक़े की वजह से इमाम हसन अस्करी का लकब भी अस्करी करार पाया।
अब इमाम हसन अस्करी सामर्रा पहुँच गए। यहाँ पर मरहूम अल्लामा सैयद शाह जबादी एक वाक़े को नकल करते हैं और बाकी किताबों के अंदर भी वो की सीरत में ये वाक़या नकल हुआ और कहा कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का पहला वाक़या था कि जिस वाक़े की सूरत में वो तारीख़ के सफ़ात पर नज़र आए। मशहूर वाक़या है कि बहलूल आकिल, खुदा ने जिस तरह से कुछ ऐसे असहाब आइमा और पैगम्बर है जिन्हें तवील हयात अता की और उनकी खसूसियात में से कि उन्होंने कई मासूमी के अदवार देखे, उनमें से एक जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी है, उनमें से एक खुद यही बहलूल है। जिस तरह फजल इब्न शाहजान आएंगे, अहमद इब्न इसहाक आएंगे, उस्मान इब्न सईद आएंगे, इसी तरीके से बहलूल आकिल जिनका नाम वहाब इब्न अमर था, बहलूल इनका एक नाम पड़ गया उस वाक़े के बाद या उस इशारे के बाद कि जब हारून रशीद की जानिब से इन्हें काज़ुल कुज़्ज़ा का ऑर्डर दिया गया। देखिए आइम्मा अपनी हिकमत और मसलियत जानते हैं। एक शख्स को वज़ीर बनने का हुक्म दिया जा रहा है जिसका नाम अली इब्न यक़ीन है और एक शख्स को काजी बनने से मना किया जा रहा है जिसका नाम वहाब इब्न अमर है और बहलूल आकिल के नाम से मशहूर है। दोनों असहाब इमाम हैं मगर किसकी क्या हैसियत है और किसे किस काम के लिए मुकर्रर करना है कि वो उस काम का ज़र्ब रख सकता है ये आइम्मा अलैहिस्सलाम जानते हैं। लिहाजा छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम इल्मे कलाम के बाब में बाकायदा अपने बास अजहाब को मुनाजरा करने से मना किया करते थे और बास अजहाब को तशवीक दिलाते थे, बल्कि अपने लोगों के दरमियान जब बातचीत हुआ करती थी तो उसकी हौसला अफजाई भी किया करते थे और उसे बाकायदा कहते थे कि देखो इल्मे कलाम के अंदर मुनाजरे के अंदर तुम इसकी तकलीद करते हुए नजर आओ। हमरान इब्न अय्यूब को मना किया इमाम ने, लेकिन मुकाबिल के अंदर इमाम ने अपने बास सहाबी जैसे मोमिन ताक जिनका असली नाम मोमिन नहीं था, गालिबन मोहम्मद इब्न नौमान था, ये मोमिन ताक जैसे मुकाबिल के लोग शैतान ताक कहते थे, बेहतरीन अंदाज से इल्मे कलाम के अतबार से माहिर थे, मुनाजरा किया करते। तो हर काम हर एक को जचता नहीं है, जिसे आइम्मा मुनासिब समझते उसे बताते हुए नजर आते हैं। और आज के दौर में भी देखा जाए तो जिसमें जिस फील्ड की भरपूर सलाहियत ना हो उसे इस फील्ड के अंदर अपनी जबान उठाते हुए अपनी राय का इजहार करते हुए एहतियात करनी चाहिए, वरना ये होता है कि हमारे पाकिस्तानी माशरे की जो खसूसियत यही है कि कोई बीमारी हो सब उसका इलाज बताते हुए नजर आते हैं, रास्ता पता हो या नहीं हो सब रास्ता दिखाते हुए नजर आते हैं, चाहे वो फिर उसके बाद पूरे के पूरे सुलझे बाजार में बेचारा घूमता हुआ नजर आए। तो ये वो चीज़ है कि जो बगैर इल्म के बगैर जाने में किसी की रहनुमाई और गाइडेंस का काम अगर इंसान करेगा तो नीम अकीम खतरा है चाँ बनकर माशरे के अंदर ही बर्बादी पैदा करेगा और खुद उस इल्म के अतबार से या उस मौके के अतबार से भी गुमराही का शिकार होता हुआ या करता हुआ नजर आएगा। तो खुलासा ये कि इमाम के दौर में बहलूल आकिल उस इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के हुक्म के बिना पर मजनून हो गए, ज़ाहिरी एतबार से मजनून हो गए, लिहाजा एक और टाइटल इनका मिलता है दीवाने आले मोहम्मद। मगर अपनी इस दीवानगी के पीछे वो किस कितने ही मोमिनीन की और कितने ही मुश्किलात में मुब्तला लोगों की जान भी बचाते हुए नजर आए, उनकी मुश्किलात को हल करते हुए नजर आए। लिहाजा एक शख्स एक मरतबा आकर मशहूर वाक़या फ़कत इशारा के अतबार से कि बहलूल का अंदाज और तरीक़ेकार समझ में आए कि बहलूल के पास एक शख्स आता है और आने के बाद ये कहता है कि यहूदी है, उसने कर्जा लिया था, कर्जा लेने के बाद वो ये कहता है कि मैंने मिसाल के तौर पे जो कर्ज़ा तुमको दिया है अब फ़र्ज़ करें कि बल्कि कर्जा नहीं, खाने के लिए वो किसी हलवाई की दुकान पे गया और भूखा था, रोटी नहीं थी उसके पास, बल्कि रोटी थी मगर जलेबी या मिसाल के तौर पे कोई और हलवा नहीं था, उसी की दुकान के ऊपर वो उसी की गरमाइश के अतबार से अपनी रोटी को सेकता है, उस पर एक तरह से तस्वुराती तौर के ऊपर उसकी लज्जत को जज्ब करता है, वो खाता है। हलवाई की दुकान कहता है कि इसकी कीमत अदा करो, कीमत होती तो फिर वही मिसाल के तौर पे जलेबी या जो भी मिठाई या जो भी चीज़ गर्म हो रही थी समोसा वही खरीद के खा लेता। अब डिस्प्यूट हो गया, बहलूल वहाँ से गुजर रहा था, बहलूल से एक मरतबा बोला इस शख्स ने फरियाद के तौर पे कि मेरी मदद करो। बहलूल ने कहा क्या मामला है? का मामला ये कि हलवाई कहता है कि इसने मेरी दुकान के ऊपर मेरी चीज़ों की भाप के ऊपर अपनी रोटी को जो है वो उसके टेस्ट को उसने अपने पास अपने कब्जे में लिया है और उसे लेकर उसने खाना खाया है, तो लिहाजा अब इसकी कीमत अदा करें। बहलूल ने कहा बिल्कुल इसकी जो कीमत बनती है वो तुम्हें अदा की जाएगी। कहा ठीक है, फैसला हो गया।
क्या कीमत बनती है। बोलून ने एक मरतबा कहा कि तुम्हारे पास कुछ सिक्के हैं, बस सिक्के लाओ। एक मरतबा सिक्कों को गिराना शुरू किया, इसकी जो आवाज़ें आई, का जिस तरीके से इसकी भाप अपनी कीमत रखती है, इन सिक्कों की आवाज़ भी एक कीमत रखती है। लिहाजा तुम आवाज़ों को उठाते जाओ, जितनी आवाज़ पे जाके तुम्हारा मामला ख़त्म हो जाता है, इतनी आवाज़ तुम्हारी कीमत करार पाएगी। दुरूद पड़े मोहम्मद आले मोहम्मद। तो कई ऐसे वाकयात हैं बोलून के। अब यही बोलून है छठे इमाम के ज़माने से चला है, सातवें इमाम, आठवें इमाम, नवे इमाम, दसवें इमाम और ग्यारहवें इमाम के ज़माने तक पहुँचा। ग्यारहवें इमाम के ज़माने का वाक़िया मरहूम अल्लामा सैयद शाह जवादी अपनी किताब के अंदर नकल करते हैं। फरमाते हैं कि बहलूल गुजर रहा था, एक सरेड़ा सामर्रा के अंदर सड़क के ऊपर एक बच्चा नज़र आया कि जो खड़ा रो रहा था। मैं उसके करीब गया, अल्लामा फरमाते हैं कि देखे आले मोहम्मद के चाहने वालों के दिल नर्म होते हैं, वो किसी मजलूम या किसी रोते हुए या किसी परेशान हाल की परेशानी को देखते हुए वहाँ से सरे मुँह गुजर नहीं जाया करते, बल्कि उसका एक असर लेते हैं और अगर कुछ मदद कर सके तो उसकी मुश्किल को सुनते भी हैं और फिर मदद करना चाहे तो करते भी हैं। कबूलू ने एक मरतबा उस बच्चे से सवाल किया कि तुम इसलिए रो रहे हो कि तुम्हारे पास खेलने का सामान नहीं, बाकी बच्चे खेल रहे थे। तो इमाम ने एक मरतबा एक आयत पढ़ी कि परवरदिगार आलम ने हमें इस दुनिया के अंदर बगैर किसी मकसद के पैदा नहीं किया, बल्कि परवरदिगार आलम की बारगाह में हमें पलट के जाना है। जैसे इमाम ने यह आयत पढ़ी, बोलून ने एक मरतबा कहा कि अभी तो आप बहुत छोटे, इस छोटी सी उम्र के अंदर आप परवरदिगार आलम के खौफ का और परवरदिगार आलम की तरफ से अपनी हिदायतों का इस कदर असर लेते। तो इमाम ने एक मरतबा एक जुमला कहा, फरमाया कि अब मरहूम अल्लामा एक मिसाल और तमसील के ज़रिए से इस बात को समझाते हैं। फरमाया कि देखें हम और आप भी अपनी दुनिया के अंदर इमाम, अपने बचपने में भी इमाम होता है, लेकिन जो दर्द और जो चीज़ों को समझने की सलाहियत है, जो किसी चीज़ का असर लेना है, वो जब तक इसका ताल्लुक उम्र से नहीं होता, इसका ताल्लुक मारिफत से होता है। अगर इसी जगह के ऊपर वो फरमाते हैं कि कोई सांप निकल आए, तो छोटा बच्चा जो होगा कि जिसे सांप की कोई समझ नहीं है या उसकी मारिफत नहीं रखता, वो ना फकत में बैठा रहेगा बल्कि उसकी चमक की वजह से अगर वो चमकीला है तो उसकी तरफ लपकेगा भी, उसको पकड़ना भी चाहेगा। मगर जितने भी बड़े और समझदार लोग हैं वो उठकर एक मरतब महफिल से भाग जाएंगे या एक तरफ किनारे को हो जाएंगे। तो कहा इसका क्या मतलब लिया जाए, बच्चा बहादुर है, बच्चा शुजा है और बाकी सारे के सारे जो बड़े अफराद हैं वो जो है वो बुजदिल है, वो डरपोक है। कहा नहीं, मसला ये कि बच्चा समझ नहीं रखता, लिहाजा उस खौफ या उस खतरे को महसूस नहीं कर रहा। जो खौफ और खतरे को महसूस करता है वो असर भी लेता है और उसके अतबार से इकदाम भी करता है। का बस यही फ़र्क है। आइम्मा अलैहिस्सलाम खुदा की जो अजमत और परवरदिगार आलम की ज़ात की जो हैबत है उसका इतना असर लेते हैं कि जब वो अपनी इबादतों के लिए अपने मुसल्ले पे खड़े आते हैं तो उस वक्त उनकी वो कैफियत हो जाती है कि जो एक खालिक के सामने एक मखलूक की कैफियत होनी चाहिए। हम और आप पाँच मरतबा मुसल्ले पे जाते हैं, किस तरीके से नमाज़ पढ़ते हैं और कितनी तेज़ी के साथ नमाज़ पढ़ के खड़े होकर लग जाते हैं फिर दीगर काम के अंदर, कि महसूस ही नहीं करते कि किसकी हाजिरी में जा रहे हैं। जो महसूस करता है वो बच्चा प्रिंसिपल के रूम में जाते वक्त उसकी क्या कैफियत होती वो जानता है, और इसी तरीके से बॉस के रूम में जाते वक्त एक एम्प्लॉय की क्या कैफियत होती है वो भी जानता है। हर वक्त अगर इम्कान भी पैदा हो जाए कि कोई काम में गड़बड़ हो गई है जिसकी वजह से अब कंप्लेन के ऊपर बुलाया जा रहा है, यही वो तसव्वुर है कि जो आइम्मा अलैहिस्सलाम ने हमें मुसल्ला इबादत पर खड़े होने के बाद एहसास के साथ जाने को कहा कि हम जब खुदा की बारगाह में कहें तो हम ये कहें कि परवरदिगारा तेरा कमज़ोर बंदा तेरी बारगाह में आ चुका है, वो बंदा के जो अपनी गलतियों के अतबार से किसी किस्म का कोई उज़्र भी नहीं रखता, जानता है कि बिला उज़्र उसने सिर्फ और सिर्फ गफलत में नफ्स की ख्वाहिशात में मुब्तला होकर ये काम किया है। यही हम दुआए कुमैल के अंदर पढ़ते हैं, लेकिन इसके पढ़ने का और इस सोच के असर का जो एक वाकई असर है वो आइम्मा अलैहिस्सलाम की ज़ात में नज़र आता है और हमारी ज़िंदगियों में यूँ नज़र नहीं आता। बस जिसकी मारिफत बढ़ती जाती है, दो रकत नमाज भी खुदा की बारगाह में जो उसकी खौफ की कैफियत है वो तारी करने के अंदर कामयाब हो जाता है। यही वजह है कि जब उलमा से सवाल भी किया गया कि क्या वो तरीक़ेकार हो कि जिसकी वजह से हम जब नमाज़ पढ़ें तो नमाज के अंदर हमारी तवज्जो को बढ़ते हुए पाएँ, तो फरमाया कि जब नमाज़ पढ़ें, एक मुख्तसर और आसान सा तरीका, आपके जहनों में
नमाज में पढ़ी जाने वाली इबारात के माना, यानी सबसे पहला मरल तो योगा कि आप इबारत के माना को जानते हो और कम से कम इतनी दफ़ा पढ़े हुए हो कि जब भी नमाज का कोई जिक्र पढ़ने जाए उसका माना आपके जहन के अंदर महफूज हो और वो लफ्ज़ कहते जाए माना आपके जहन में आता जाए। कि अगर आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह रहे हैं तो इसके माना आपके जहन में हो कि आप अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अगर आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कह रहे हैं तो आपके जहन में इसके माना गर्दिश कर रहे हो कि तमाम तारीफ़ें पर उस रब के लिए जो आलमीन का पालने वाला है। फिर आप अर्रहमानिर्रहीम कह रहे हैं, यहाँ तक कि बलज़ालीन तक जब आप तर्जुमे की तरफ मुतवज्जे रहेंगे तो दीगर ख्यालात की तरफ आपकी तवज्जो कम जाएगी और ये माना अरबी से ज़्यादा चूँकि आप इस माना के आदी हैं तो आपके वजूद के ऊपर एक असर पैदा करता हुआ नज़र आएगा। ये एक तरीक़ेकार है ताकि अपनी तवज्जो नमाज से बाकी रखें। बस उस वाक़े की तरफ जाते हैं कि जब बोलू ने यह सवाल किया, इस बचपने के अंदर आपके वजूद पर खौफ खुदा का इतना असर नज़र आ रहा है, तो एक मरतबा इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने जो इस वाक़े में वो बच्चे थे कहा कि ऐ शख्स, मैं रोज़ अपने घर में एक चीज़ का मुशाहिदा करता हूँ। सवाल क्या था, इस बचपने के अंदर आप खुदा का इस कदर खौफ अपने दिल में रखते हैं कि जितना हम बड़ों के दिल में भी मौजूद नहीं। तो इसी सवाल के तनाजुर में वो जवाब दे रहे, फरमाया कि देखो मैं रोज़ अपने घर के अंदर इस बात का मुशाहिदा करता हूँ कि मेरी मादर गिरामी जब खाना पकाने के लिए आग लगाना चाहती है तो पहले छोटी लकड़ियों को आग लगाती है, बाद में उन छोटी लकड़ियों की मदद से बड़ी लकड़ियों को आग लगाती है। तो मैंने इस बात को महसूस किया कि कयामत के दिन भी परवरदिगार आलम कहीं हम जैसे छोटों के ज़रिए से जहन्नुम की आग का ईंधन नहीं तैयार करेंगे जिसमें बड़े बड़े गुनहगारों को जलाना हो। बस ये तसव्वुर, ये तमसील और ये मिसाल देखकर इमाम ने इशारा किया कि देखो छोटे गुनहगार होने के बावजूद भी अपने आप को खौफ खुदा से आज़ाद नहीं समझो। तुम्हारे जहन में होना चाहिए कि गुनाह छोटा है मगर जिसकी बारगाह में किया गया है उस परवरदिगार की मुखालफत के अतबार से ये बहुत बड़ा है। अब ये इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, इसी सामर्रा के अंदर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम जब मनसब इमामत पर आ जाते तो सन 244 हिजरी के अंदर, 260 हिजरी में इमाम हसन अस्करी की शहादत, 254 हिजरी के अंदर इमाम की इमामत का आगाज़ होता है। 6 साल इमाम इमामत के आगाज़ में, यहीं पर मरहूम अल्लामा सैयद शाहजहाँवादी एक और हवाला देते हैं और बहुत खूबसूरत अंदाज में, चूँकि मिसालें बड़ी जानिब हैं जब वो सीरत इमाम हसन अस्करी पर अपना कलम उठाते हैं, तो इसी एतबार से मैं उनका बार बार हवाला दे रहा हूँ। वो फरमाते हैं कि आप फिरौन के दौर में चले जाए, नमरूद के दौर में चले जाए, मसला क्या था, फिरौन और नमरूद को उसके दौर के वज़रा ने, उसके दौर के नजूमियों ने, दरबारियों ने एक बात को तस्किरा किया था अपने इल्म नजूम के ज़रिए से कि तुम्हारी दौर हुकूमत के अंदर एक बच्चा पैदा होने वाला है और ये बच्चा कौन होगा, जो तुम्हारी हुकूमत के जवाल का बाइस बनेगा। तो नजूमियों की इतला के ऊपर, सितारा शनासों की इतला के ऊपर उनके नज़दीक तो यही ऑथेंटिक थे और इसी काहिनों की और नजूमियों की इतला के मुताबिक वो अपनी आगे की स्ट्रेटजीज को तय भी किया करते थे। अगरचे के एहतमाल भी पाया जाता हो कि इनकी कही गई बात के अंदर कोई फ़र्क भी आ सकता है, लेकिन बिलाकर उनके नज़दीक तो यही जो है वो रहनुमाई करने वाले लोग थे। इस बात के ऊपर हज़ारों बच्चों को कत्ल किया गया, हज़ारों बच्चों को दुनिया में आने से रोका गया। कहा लेकिन यहाँ तो उस सादिकुल कौल रसूल की जानिब से खबर थी जो कोई नजूमियों की इतला नहीं थी, बल्कि वही इलाही वमा यंति को अनिल हवा इन हुआ वही युहा के मिजदाक रखने वाले नबी ने इस बात को कहा था कि मेरी बेटी फातिमा के नस्ल से बारवा वो मेहदी होगा कि जो इस दुनिया को यमलाउल अर्ज़ किस्त व अदला का ममूल अज़ुल्म व जौरा, वो इस दुनिया को उस अंदाज से अदल व इंसाफ से पुर कर देगा कि जैसे वो जुल्म जौर से भरी हुई हो। तो अब वो बारवा आने वाला था और वही इमाम हसन अस्करी का वारिस बनने वाला था। लिहाजा अगर कोई नजूमियों की और काहिनों की इतला के ऊपर इतना खौफजदा हो तो वो पैगंबर कि जिनका कौल वो मुशरिकीन मक्का भी जिनके ईमान न लाने के बावजूद पैगंबर को सादिक कहा करते थे, जिन्हें मुशरिक भी सादिक कहते थे, मुसलमान चाहे उनकी बात पे अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी में कारबंद ना हो मगर इतना जानते थे कि अगर नबी ने कहा है तो वो पूरा होगा, लिहाजा वो होना है तो उस होने को रोकने के लिए इमाम हसन अस्करी को अपनी मुद्दत इमामत में मुसलसल नज़रबंद और मुसलसल कैद की सलाहियत
कैद के अंदर रखा गया, और वो कैद खाना आज भी सामर्रा के अंदर मौजूद है। और उस कैद खाने की खसूसियत क्या है? का इमाम हसन अस्करी अली अफजलुस्सलात वस्सलाम दुरूद पढ़े मोहम्मद आले, से पहले कैद के अंदर इमाम मूसा काज़िम को रखा गया। मशहूर है कि इमाम का कैद खाना कैसे था, ज़मीन के नीचे कुएं की शक्ल में, जिस पर मुकम्मल तौर पर सर बुलंद करके इंसान खड़ा ना रह सके और अपने पैर को मुकम्मल तौर पर दराज करके सो ना सके। लेकिन इमाम हसन अस्करी के कैद खाने के बारे में कहा जाता है कि वो इतना तंग था कि जिसमें खड़ा होना ही मुमकिन नहीं था। और इस कैद खाने के अंदर कई सालों तक इमाम को रखा गया, और जब रिहा भी किया तो घर में सख्त निगरानी के अंदर इमाम को कैद में रखा गया या नज़रबंद किया गया। मगर इसके बावजूद परवरदिगार आलम ने जो अपनी हुज्जत ज़मीन पर भेज रही थी उसके लिए वसाइल को फराहम किया। और वो वाक़ा है कि जिसकी जानिब फ़कत इशारा कर दिया जाए कि जब राहिब ने आने के बाद कैद के दौर के अंदर जब सामर्रा में बूंद बूंद को इंसान परेशान हो चुका था, शदीद कैद का ज़माना था, और एक राही बात है मुसलमानों ने दुआएं भी कर ली, नमाज इस्तिस्का भी पढ़ ली, मगर बारिश ना बरसी। राही बात है और कहता है कि तुम लोगों ने अपने दीन पे रहते हुए अगर तुम्हारा दीन सच्चा और हक होता तो तुम्हारी नमाजों के ऊपर परवरदिगार अपनी बारिशों को बरसा देता। हमारा दीन हक है और देखना चाहते हो तो अपने हाथों को बुलंद करता है, बादल आते बादल बरसते, लोगों का ईमान मुतज़लज़िल होता है। और उस मौके पर एक मरतबा मोतमिद या मुस्तंसर इमाम को तलब करता है, अपने दरबारियों के मशवरे के मुताबिक इमाम पर मैदान में सबको सामना में तलब करते हैं। और फिर इसके बाद वो वाक़ पेश आता है कि जो अक्सर और बेशतर आपने सुना है कि राहिब के हाथ से वली खुदा की कब्र के आसार को ले लेते हैं, जिसकी वजह से जब वो आसमान के ज़ेर आसमान आती थी तो रहमत खुदा जोश मारा करती थी और नतीजे के अंदर बारिश हो जाया करती थी। और फिर इसके बाद इमाम ने अपने मुसल्ला इबादत को बिछा कर दो रकत नमाज पढ़ी, परवरदिगार की बारगाह से दुआ की, बादल आना शुरू हुए तो इमाम ने एक और वजाहत करते हुए नजर आए कि लोग समझे कि ठीक है जिस तरह राहिब बात कर रहा है बारिश बादल आता था बारिश जाता था, अब इमाम ने हाथ को बुलंद किया बादल आना शुरू हुए तो इसका मतलब बादल बरसेंगे। इमाम ने कहा नहीं, ये बादल तुम्हारे शहर में बरसने के लिए नहीं आए। दूसरा बादल आया, फरमाया ये भी तुम्हारे शहर में नहीं, फना शहर में जाके बरसे। तीसरा आया फला, अब जब एक बहुत बड़ा बादल का टुकड़ा आया, फरमाया ये तुम्हारे शहर में बरसेगा। मरहूम अल्लामा सैयद शाह जवादी फरमाते हैं कि वो इशारा करना चाहते थे, समझाना चाहते थे कि बाद की दुनिया जब आते हुए इस बात को महसूस करें कि हादसाती तौर पर किसी को कोई चीज़ मिल जाए और वो इसके ज़रिए से बारिश बरसा ले वो और हुआ करता है। हुज्जत खुदा वो है जो ये भी जानता है कि कौन सा बादल कहाँ जाके बरसेगा और कौन सा बादल कहाँ जाके बरसेगा। दुरूद पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद। अब ये मुख्तसर सा इमाम का 6 साल का अरसा, और 6 साल के अरसे के अंदर इस एतबार से कि इमाम मुसलसल नज़रबंदी और मुसलसल कैद की सहूबतों को बर्दाश्त कर रहे, उस अंदाज से उलूम को मुंतकिल करना और फैलाना मुमकिन नहीं था। लेकिन इसके बावजूद तारीख बताती है कि अगरचे कि उसका असली नुस्खा आज मौजूद नहीं है उस अंदाज से कि जिस अंदाज से उसे वाकई नस्बत दी जा चुके और उस पूरी किताब को इमाम के हवाले से जो है वो मुस्तनद माना जा सके, वो तफसीर इमाम हसन अस्करी। 2 किताबें या 3 किताबें ऐसी अइमा की बयान की जाती है कि जो थी लेकिन नापैद हो गई, जिसका असली नुस्खा आज मौजूद नहीं। अलबत्ता तफसीर इमाम हसन अस्करी के नाम के अतबार से कई किताबें मार्केट में मौजूद हैं, उसमें मौजूद तमाम की तमाम रिवायात वो नहीं है जो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने खुद अपने शागिर्दों को कुरान मजीद की आयात की तफसीर की सूरत में बयान की। अगर जैसे कुछ रिवायात बहरहाल उसके अंदर मौजूद है लेकिन वो पूरी की पूरी किताब वो मुस्तनद किताब नहीं है जो इमाम ने इबला करवाई थी अपने असहाब को और अपने शागिर्दों। लेकिन किसी और इमाम के नाम से तफसीर नहीं मिलती बाकायदा किताब की सूरत में, तफसीर इब्न अब्बास को अमीर कायनात ने भी नकल करवाई, लिहाजा इब्न अब्बास के पास जो तफसीर का ख़जाना है उसमें से बेशतर मौलाए कायनात की जानिब से मुंतकिल हुआ हुआ है। लेकिन इस अंदाज से कि जिस किताब को खुद इमाम की जानिब नस्बत दी जा सके, ये एक वाहिद किताब है आइमा की ज़िंदगी में जो तफसीर इमाम हसन अस्करी की। लेकिन उलमा ये भी बयान करते हैं कि जो आज तफसीर इमाम हसन अस्करी के अतबार से किताब मौजूद है ये वो ऐनन किताब नहीं है जो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने इमला करवाई थी। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के
इन हालात के बावजूद जो शागिर्द और असहाब नामों के अतबार से तारीख में इल्मे रिजाल में मिलते हैं उनकी तादाद 240 से भी ज़्यादा है। खुद इससे समझ में आता है कि इतने कम वक्त में इन हालात के अंदर भी जितना भी वक्त मैसर आया, इमाम ने इस बात को अहम जाना कि इल्मी तौर पर अपने इल्म को आगे मुंतकिल करने के लिए ज़रूरी है कि जितना वक्त भी मैसर आए उलूम आले मोहम्मद को मुंतकिल किया जाए, ताकि किताबों के ज़रिए से वो सारा का सारा ज़माना कि जब आइम्मा हमारे दरमियान मौजूद नहीं, शायद वो लिखने वाले भी हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, लेकिन ये किताबें हमारे दरमियान मौजूद हों कि जिन्हें पढ़कर आइम्मा अलैहिस्सलाम की हिदायत, आइम्मा अलैहिस्सलाम की नसीहतें, और चाहे अपनी दीनी मुश्किलात हो चाहे अपनी दुनियावी मुश्किलात हो, हर मुश्किल का हर इमाम अलैहिस्सलाम से मुंतकिल और इमाम अलैहिस्सलाम से हम तक पहुँचे हुए इनकी सूरत में नज़र आए। एक सहाबी जिसका तस्कर आज करके अपनी गुफ्तगू ख़त्म करूँगा वो है फजल इब्न शाहजान। फजल इब्न शाहजान का नाम बड़ा मशहूर है। किस एतबार से मशहूर है? फजल इब्न शाहजान है निशापुरी। अब शायद आपके जहन में आए कि जब हम ईरान ज्यारत के लिए जाते हैं तो अतराफ के अंदर ज्यारत करने के लिए भी निकलते हैं। एक ये मखसूस टर्मिनोलॉजी कि अतराफ की ज्यारत कब होगी। अब अतराफ की ज्यारत का मतलब क्या है? आप जिस भी शहर जाते हैं उस शहर में खुद एक मासूम की हस्ती या कोई ऐसा फर्जंद मासूम होता है जो मरकजी हैसियत रखता है। जिस तरीके से कुंभ के अंदर शहजादी है मासूम है कुंभ, खुद चारदह मासूमी में से नहीं, लेकिन इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की वो बहन है, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की वो बेटी है, जो शहर कुंभ की एक मरकजी शख्सियत है। मगर जब आप कुंभ में मौजूद है कि अतराफ कुंभ की ज्यारत पर कब जाएँ, तो अतराफ कुंभ में क्या है? चहल उतरान की ज्यारत आती, मतलब जमकरान की ज्यारत आती। इसी तरीके से जब आप मशहद मुकद्दस जाते हैं तो मरकज़ मशहद मुकद्दस की ज्यारत आठवें इमाम इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम की ज्यारत है। लेकिन फिर अतराफ मस्जिद की ज्यारत क्या है? मस्जिद के अतराफ की ज्यारत में इमाम रज़ा के एक भाई है, दो भाई है यासिर और नासिर, उनकी ज्यारत आती। इसके अलावा लोग ज्यारत करते हुए जब शहर मस्जिद से बाहर निकलते तो पहाड़ों के ऊपर ख्वाजा बसरत की ज्यारत नज़र आती, हरसमा इब्न आयुन उनकी ज्यारत नज़र आती। फिर इसके बाद आप आगे निकलते निशापुर के शहर में जहाँ कदमगा इमाम रज़ा है। इसी तरीके से निशापुर के कदीम निशापुर जो आज के निशापुर से एक फर्सक पहले, उस शहर निशापुर के एतराफ़ के अतबार से एक ज्यारत नज़र आती जो फजल इब्न शाहजान की ज्यारत। फजल इब्न शाहजान जो आठवें इमाम के भी सहाबी, नवें इमाम के भी सहाबी, दसवें इमाम के भी सहाबी और ग्यारहवें इमाम के भी सहाबी। और ये फजल इब्न शाहजान 180 किताबें इन्होंने तालीफ की, यानी ऐसी इल्मी शख्सियत थी जिन्होंने आइमा अलैहिस्सलाम की सोहबत में फ़कत वक्त नहीं गुजारा बल्कि उलूम आले मोहम्मद को कसब करके उन उलूम आले मोहम्मद को अगली रहने वाली सारी नस्लों को दुनिया तक फैलाने के लिए 180 किताबों को तालीफ की। अल-ईज़ा नाम की किताबें जो फजल इब्न शाहजान निशापुरी ही की जो है वो तरतीब शुदा किताब है। यही फजल इब्न शाहजान है जिनके बारे में जुमला मौजूद है दसवें इमाम का भी और ग्यारहवें इमाम का, कहते हैं कि किताब लिखी थी। अच्छा, ये 180 किताबें, इसमें यह बयान कर दिया जाए कि जहन में जब किताब होती है तो हर किताब को बिहार अनवार की तरह 110 जिंदी किताबें नहीं होती। अब अगर फर्ज करें कि एक मसला है, मसला है खुश, अगर इसके ऊपर भी एक किताब से लिख दिया गया है तो इसे भी किताब कहा जाता है। ऐसे कई मौजूद के ऊपर, मसलन मसला है कज़ा कदर, इस पर भी फजल इब्न निशापुरी की जो किताब मौजूद है, उन्हीं किताबों में से एक किताब एक दिन वो इमाम अलैहिस्सलाम के पास से अपने घर की तरफ या अपनी मंजिल की तरफ जा रहे थे, किताब गिर गई। इमाम को जब किताब दी गई, इमाम ने किताब पढ़ी और किताब पढ़ने के बाद कहा कि ये वही किताब है जो हमारे आबाओ अजदाद की अहादीस के अतबार से बिल्कुल साबित शुदा और सही किताब है। और फरमाया कि खुदा फजल इब्न शाहजान के ऊपर रहमत नाजिल करे, दुरूद पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद। और इसके बाद ये इमाम अली नकी और इमाम हसन अस्करी के दौर में उन्होंने किताब लिखी थी अल यौम व लैला, एक किताब थी जिसका नाम था किताबुल यौम व लैला, यानी दिन और रात में किए जाने वाले आमाल पर किताब। जब वो किताब लिखी तो खुद आकर इमाम की खिदमत में पेश की। देखिए, ये असहाब भी अपने मकाम को जानते थे कि हमारी किताबें भी उस वक्त मोतबर और मुस्तनद बनेगी जब इमाम की जानिब से तौसीक हो जाए, सिर्फ अपनी शख्सियत के बिना पर अपनी किताब को वैल्यू नहीं देते। लिहाजा इमाम की खिदमत में अपनी किताब पेश की। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने 3 मरतबा रहमत की दुआएं की और जुमला का
ये किताब लायक है कि इस पर अमल किया जाए, ऐसी शख्सियत थी फजल इब्न शाज़ा। लेकिन फिर तारीख बताती है कि जब अब्दुल्ला बिन ताहिर वाली निशापुर बना तो आले मोहम्मद के चाहने वालों का इंतहा ज़्यादा दुश्मन था, तो निशापुर से उन्हें शहर बदर कर दिया गया। इसके बाद वो बैहक पहुंच गए, बैहक में पहुंचे तो खवारिज ने खुरासान पर हमला किया, फिर वो खुरासान से निकले और सफ़र की सहूबतों ने इन्हें बीमार कर दिया। बिलाखिर निशापुर से बाहर एक करिए में इनकी वफात हो गई। और आज भी जब निशापुर के अतराफ़ की ज्यारत में जाते हैं तो फजल इब्न शाज़ान की ज्यारत के लिए भी लोग जाते हैं, और उनके मज़ार की खूबसूरती भी है। जो दो जगह पे मुझे खूबसूरती नज़र आई, एक शाह अब्दुल अजीम के रोज़े के ऊपर और एक फजल इब्न शाज़ान के रोज़े पर, कि इन्हीं के मज़ारात पर इनकी वो अहादीस जो इन्होंने आइमा से नकल की है वो दीवारों के ऊपर मौजूद है, और एक से एक खूबसूरत किस्म की हदीस जो इन्होंने आइमा से अकीदे के ऊपर, इल्म अखलाक के ऊपर नकल की है वो उन दीवारों के ऊपर लिखी हुई किताब है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ करते हैं कि परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद आले मोहम्मद का, हमें भी उलूम आले मोहम्मद से आरास्ता होकर इन उलूम आले मोहम्मद को अपनी नस्लों तक मुंतकिल करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद आले मोहम्मद का अहले बैत अलैहिस्सलाम की इल्म तक को जानने के लिए, इन्हें दूसरों तक पहुँचाने के लिए एक बेहतरीन ज़रिया इंसान उलूम आले मोहम्मद का मुतालिया करें और अपने घरों को उलूम आले मोहम्मद की किताबों से मुज़य्यन करें। हमें भी अपने घरों के अंदर उलूम आले मोहम्मद से इन खजानों को रखने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद आले मोहम्मद का, आले मोहम्मद के चाहने वाले दुनिया और जहाँ में जहाँ कहीं आबाद है उनकी जान माल और इज्जत की हिफाजत फरमा, उनकी मुश्किलात को आसान फरमा। दुनिया में जहाँ कहीं मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है परवरदिगार, ज़ालिमीन अगर काबिल हिदायत नहीं तो नस्त नाबूद फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद आले मोहम्मद का, जुल्म और जालिम के खात्मे के लिए, परचम इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, हमारे मसाइल के खात्मे के लिए अपनी आखिरी उज्जत इमाम असर वज़मान के ज़हूर में ताजिल फरमा। हमें उनके आमाल और अंसार हकीकी में शुमार फरमा, उनके दिल को हमसे राज़ी खुशनूद फरमा। व तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत्तव्वाबुर रहीम। बिरहमत